मैम, थैंक यू मैम। संजली, आई थिंक यू कैन बिगिन। मीनाक्षी हैज ऑलरेडी स्टार्टेड द रिकॉर्डिंग। ओके मैम, अ वेरी गुड इवनिंग टू प्रिंसिपल मैम, प्रिंसिपल्स ऑफ सिस्टर स्कूल्स, वाइस प्रिंसिपल मैम, एचएम मैम एंड माय फेलो कलीग्स प्रेजेंट हियर। ऑन बिहाफ ऑफ विजुअल आर्ट्स डिपार्टमेंट ऑफ बीबीपीएस नोएडा, आई Sanjali Mahajan, PRT Art, with my co-resource person, Mr. Yuvraj Pawar, TGT Arts, and Mr. Niladri Shekhar Das, TGT Arts, welcome you all for webinar on integrating visual arts lessons in the main curriculum. Indian art and craft, or should we call it as cultural art and craft, are different. From different state union territories sprawled across the country have their own distinct cultural and traditional identities, which are displayed through various forms of art prevalent there. Every region in India has its own style and pattern of art, which is known as folk art. Other than folk art, there is yet another form of traditional art practiced by several tribes or rural population, which is classified as tribal art. Ma'am, next slide, please. Folk arts are visual arts that represent the ethnicity and traditions of the native people. They portray the cultural life of community or society. Next slide, ma'am. Now, I would like to show the video of one such region of India, which is rich in art culture. With an exquisite and rich historical record, Madhya Pradesh is home to diverse forms of art and culture. Ancient forms of art have passed down from generations to generations and are practiced till date by artists and artisans. Known as the cultural hub, the Gondwana region of Madhya Pradesh, that includes places like Mandla, Balaghat, Chindwara, Sivni, and Shahdol, produced the famous form of art called the Gond art. The word Gond has been derived from the Dravidian term Gond, which means the green mountain. It is this expression which has given foundation to the art form that celebrates nature, mountains, forests, rivers, animals, and so on. It is through these elements that artists narrate stories and express their everyday quest for life. The artists use natural colors like charcoal, plant sap, colored soil, cow dung, and leaves. Dots and lines come together to form a piece of home art, which further imparts a sense of movement to the still image. The Gond community believes that viewing a good image begets good luck. It is this belief that has led the Gonds to decorate their houses and floors with traditional tattoos and motifs. While the Gond art celebrates nature, people also believe that these paintings are a mode of protection from the evil. Coexisting with the Gond art is the Pithora art form, which finds its roots in cave paintings from 1,000 years ago. Prevalent amongst the Bheel tribes, the Pithora art form holds great religious significance. The process of making the paintings begins with lipaying, which comprises setting the base with cow dung and then engraving patterns with fingers. Vivid and vibrant colors then fill the paintings, which largely depict elements of nature like animals, trees, cosmos, and so on. Rural activities like hunting, plowing, farming, and exuberance in festivities like dancing and singing, all depicting social bond and cohesion, find expression in these paintings and pay high reverence to Pithora Dev and other local gods. Some of the other most spectacular tribal art forms of Madhya Pradesh include the Mandana, Chitravan, and Panna paintings. These paintings hold high religious significance as they are usually drawn for religious and auspicious ceremonies. Intricately drawn with extreme dedication and reverence, these paintings are expressions of rural art and culture. Madhya Pradesh not only boasts of its remarkably unique and wonderful forms of painting, it also harbors artisans and craftsmen who create exceptional pieces of handicrafts. Tribal communities of Bega, Gond, and Korku produce bamboo and cane crafts. Craftsmen from the interiors of the state use iron to create unique forms of art.
dominated largely by tribal communities, Madhya Pradesh is a state brimming with rich and varied culture. The amalgamation of various tribal groups, each with its own history and evolution, has made Madhya Pradesh a state of vibrant and multidimensional. Since each existing culture has unique artistic expressions, cultural practices, and practical prospects, which represents contemporary and traditional forms of human creativity. Such concept can be taken for art integration and different forms of art from pairing states can be integrated with history and geography. Likewise, each state has a unique form of painting that portrays the rich heritage of the state. Next slide, ma'am. So, what are these paintings? Well, the list is huge. Would like to ask everyone if anyone can recognize the paintings and the region from where they belong. Anyone? Ma'am, the first painting belongs to Bihar, Madhubani. I think this is Madhubani painting. Absolutely right, sir. And second one? Worli art. Yes. Worli art. Yes. The second one is Worli painting from Maharashtra. Can we have next slide, ma'am? Absolutely right, everyone. Some more beautiful art forms from different parts of India are miniature, Fad and Pichwai from Rajasthan, Kalighat from West Bengal, Kalamkari from Andhra Pradesh. Next slide, ma'am. Kerala mural, Tanjore from Tamil Nadu, and Pattachitra from Odisha. Next slide, ma'am. Folk art is, however, not restricted only to paintings, but also stretches to other art forms such as pottery, home decorations, ornaments, cloth making, and so on, which are called as crafts and handicrafts. The craft of each state in India reflect the influence of different regions like cane and bamboo craft from Sikkim, paper mache from Kashmir, pottery from Uttar Pradesh, etc. Now, why it is important to know about Indian art? What is the vision, purpose, importance of art education and integration? The primary purpose of art education is to develop creativity, individuality, and expression holistically through incalculable art-related activities. Education as a planned endeavor at a personal level on small scale or institutional level on a large scale aims at making children capable of becoming knowledgeable, responsible, productive, and caring members of the society. Such a taste would make the present of our children wholesome, creative, and enjoyable. Thus, educating through arts will enrich the lives of our young citizens, not merely during their school years, but all through their lifetime. Art education fosters cultural awareness and promotes cultural practices and is the means by which knowledge and appreciation of arts and culture are transmitted from one generation to the next. It is therefore mandatory for impressionable minds to get the right exposure to arts in their formative years. Integrating art with other disciplines reaches students who might not otherwise be engaged in classwork. Let us see some art integrated activities. Meenakshi ma'am, can we play the video? Umbrella paper folding craft, an important prop that is used in all seasons, was designed using Madhubani art. Basic shape scenery was introduced to teach the importance of shape and how different shapes can be put together to create a composition. A fun activity of favorite animal's fridge magnet was taken up to make the learners realize the importance of animals in our lives. Madhubani art and pattern were introduced and beautiful Thanksgiving card was made to show the gratitude towards trees and plants. Basic shapes were put together to create puppets. This was done to teach the importance of community helpers, the importance of saving water was taught
through poster making activity. Tessellation pattern concept was taught to make the learners understand the symmetry and also to identify the organic shapes that can tessellate. Pet puppet making activity was done by taking inspiration from Hindi and English lessons. The learners were told about the characters and based on the information, they made the puppets, narrating the few lines from lesson. Card making activity using worldly art patterns was introduced to children to make them understand the value of friendship, taking inspiration from English chapter to make them realize about the diverse Indian cultures and bond between the tribal people. These were some of the activities that were integrated with different subjects. The students enjoyed the fun amalgamation of art integration with other disciplines. The integrated projects not only helped in strengthening students' understanding, but also to analyze and evaluate their experience to think independently. Can you see the video, ma'am? Art is a form of expression, a medium to convey messages. Let us see some poster making activities which were integrated with different subjects. Teaching through the arts can present difficult concepts visually, making them more easy to understand. Art experiences boost critical thinking, teaching students to make the time to be more careful and thorough in how they observe the world. The art provides the challenges for learners at all levels. Mandala art, the art of self little hands exploring and learning craft skills, 21st century skills, innovation, imagination, life and literary skills, creativity and competencies developed in the process like teamwork, responsibility, decision making and problem solving. Art instruction helps children with the development of motor skills, language skills, decision making, and inventiveness. Mandala art, the art of self-expression, a symbolic picture of universe. The mandala art was introduced to teach concepts like concentric circles, the art of combining different lines and shapes together, and students were asked to design their own mandalas using basic mathematical shapes and lines. Art education connects students with their own culture as well as with the wider world. Teaching students through different art forms is a great way. One such program called Ek Bharat Shreshth Bharat was launched to foster national integration through a coordinated mutual engagement process between states, union territories, and educational institutions to celebrate the unity and diversity of our nation and create an environment which promotes learning between states by sharing the best practices and experiences. How a simple concept like the fish tails from mathematics NCERT book of class 5 can be taught through methodologies like flipped classroom, collaboration and cooperative learning, project-based learning, where mathematics teacher can discuss the topics like comparison between the weight and size of aquatic animals, symmetry and patterns between the different aquatic animals. Science teacher can explain the types of fishes, the basic body and structure of aquatic animals, their fins and tails in details, how they move, and how they breathe in water. On the other hand, social science teacher can discuss the introduction of biodiversity in nature and importance of fishery as an economic factor, traditional art and craft culture, and traditional textile patterns of Arunachal Pradesh, which is the sister state or the parent state of Uttar Pradesh. Art teacher, on the other hand, taken up the activity of paper mache using waste material like newspaper and cardboard to teach them 3D fish structure using basic mathematical shapes and painted creatively with the traditional weaving pattern of Arunachal Pradesh taught by social studies teacher.
In the end, the students can decorate the fish using colorful threads and beads to use it as wall hanging. Such activities will not only lead to enrichment of knowledge of partner state, but also develop a sense of bonding between the students of partner state. These activities will go a long way in developing our students as responsible citizens with deep belief in unity and diversity of the nation. I would like to conclude by saying it's true that art has the power to transform, to illuminate, to educate, inspire, and motivate. With this note, I would like to invite Mr. Niladri Shekhar Das to take us forward and tell us more about prehistoric art. Thank you, Pranjali ma'am. Visual art, an invisible part of life. Art is a form of expression. It is everywhere, for arranging things, putting them in order, dressing up, and to presenting things neatly. The skill of art is needed. This form of art is expressive and relatable. This encourages people to express their deepest desire and freely. The practice of drawing calm, uplift, and bring positivity to a person. Therefore, it is enjoyed, practiced, and preached by the people all over the world. Interestingly, it has a great history, and evidence clearly shows that how art is being liked and practiced by even the early men. The beginning of art prehistory, before writing, before any civilization, before existence of any manuscript, we believe Cro-Magnon people from 30,000 BCE are currently known as the world's first artists. The Cape people use art for communication and to convey their daily life. Cave paintings are found all over the world, from Europe, France, India, Spain, South Africa. Quiz time, guys. Now I have a question for all. Can any one of you interpret the illustration on slide 1 and 2? Please, anyone? I would like to ask English department or Hindi department to interpret, or any language department to interpret. Sir, please share the screen, the presentation. Yes, sir. It's not presenting. Sorry. Sorry, they have the technical glitch. Now, can we interpret this? Is visible now, ma'am? In the first slide, maybe it is a family time of the cavemen. There's a pet animal along with children. Yes, sir. It looks like they are having some party or they are celebrating something. Sir, domestication, yes, of animal. Domestication, yes, of animal. Very much right, very much too. ये, in this manner, we can conduct activity. डियर का शिकार हो रहा है साथ में उसका. इसमें देख सकते हैं कि कैसे इसमें एक pet animal का भी involvement है. Celebration कर रहा है. Hi, yes, ma'am. In slide 2, maybe they are trying to capture the elephant also.
yes, और साथ में हंटिंग का भी है यू कैन सी देयर इज मल्टीपल टाइप ऑफ इंटरप्रिटेशन कितना अलग अलग वर्जन है इंटरप्रिटेशन का सेम इन सेम मैनर वी कैन कंडक्ट एक्टिविटी लाइक पिक्चर डिस्कशन एंड चित्र वर्णन एक्टिविटी इन इंग्लिश एंड हिंदी रेस्पेक्टिवली दिस विल हेल्प टू एनहांस देयर क्रिएटिव एंड क्रिटिकल थिंकिंग स्किल्स अलॉन्ग विद देयर कॉम्प्रिहेंसिव एंड स्पीकिंग स्किल्स Why were they made? For documentation, for making strategy, or for their ritual belief, or mark their territory. Let's start with the documentation. Documentation can be integrated with the subject social science and literature. People drew scripture, drawing, picture to record their story on the wall of their caves in the early time. In literature, documentation plays an important role like article writing, report writing, diary entry, descriptive writing. And today, definitely. We still draw definitely. Map, pictures. Yes. Yes, ma'am. हाँ नीलाद्री चित्र वर्णन वगैरह बहुत सारी चीजें इसमें हो सकती हैं डेफिनेटली मैम बहुत कुछ हो सकती है जैसे आपको बहुत सारी चीजें मिलेगा उससे एंड बच्चे के इमेजिनेशन से आप वो देख सकते हो कितने इमेजिनेटिव है बच्चे कितने क्रिएटिव स्टोरी निकल के आ सकती है सबका अपना अपना वर्जन होगा अपना एक्सपीरियंस है उसको इंटरप्रेट करेंगे डेफिनेटली मैम और जैसे डॉक्यूमेंटेशन का भी अपना रोल है जैसे टूडे वी स्टिल ड्रॉ मैप पिक्चर फिगर इन डाइवर्स सब्जेक्ट टू मेंटेन इजी रिकॉर्ड That are helpful and useful too. And from documentation, today folk art and traditional art evolve. The narrative story can be integrated with the subject like literature. Can anyone from English department can explain this? Or Hindi department, any language department can explain this. Yes, Rashi ma'am, aap kuch bolna chahte hain? Yes, sir. Actually, they are presenting some. In first picture, I can see hunting is going on, and in the second picture, they are celebrating something. So basically, stories are depicted through these two pictures. Yes, अगर हम देखेंगे ये पहला यस मैम बताइए वैशाली मैम सेकंड पिक्चर शोज राधा कृष्णा मे बी राधा कृष्णा सेकंड पिक्चर मधुबनी आर्ट है मैम या मधुबनी ये मधुबनी आर्ट है उसमें राधा कृष्णा है और वो गोपियां हैं कुछ इस तरह का दृश्य है गोपियां हैं राधा कृष्ण है ये तो है लेकिन पहली पिक्चर में जैसे बताया है सब टीचर्स ने हंटिंग है उसको लेकर कहानी बुनी जा सकती है और कहानी हर बच्चा कहानी को अलग तरीके से कह सकता है कि दो कबीले थे दो कबीलों में आपस में आपस में किसी गांव को लेकर वो कैसे वो स्टोरी बुनेगा उसके ऊपर है उसके पूरे इमेजिनेशन के ऊपर है बिल्कुल आर्ट शोड ह्यूमन विद एनिमल कैरेक्टरिस्टिक हंटिंग एनिमल विद स्पीयर्स एंड रोप डिपिक्टिंग ह्यूमन लाइक फिगर्स हंटिंग एनिमल अपीयर टू बी द अर्लीस्ट नोन एज पिक्टोरियल रिकॉर्ड ऑफ स्टोरी टेलिंग हाँ जी नीलाद्री सर इससे बच्चों की रचनात्मकता और उनके वाचन कौशल का भी विकास होता है यस मैम डेफिनेटली मैम एंड बाद में देखते हैं यही चीज आगे कैरेट फॉरवर्ड होती है हमारे ट्रेडिशनल आर्ट में जैसे या फोक आर्ट में यही परंपरा को आगे कैरेट फॉरवर्ड किया जाता है ठीक है हम देखेंगे कहाँ पे जैसे हम नेक्स्ट बात करेंगे अजंता केव्स में अजंता केव्स आपने सुना होगा ये महाराष्ट्र में औरंगाबाद में है ये फेमस है अपने फ्रेस्कोस के लिए एंड ज्यादातर जितनी पेंटिंग है ये बुद्धा की लाइफ पे आधारित है ठीक है जो कि जातका टेल्स को नरेट कर रही है स्टोरीज को नेक्स्ट देखेंगे कैसे फोक पेंटिंग जैसे इवॉल्व कैसे हुआ ट्रेडिशनल फोक पेंटिंग अगर आप देखोगे पहले मौखिक हुआ करता था स्टोरी को मुंह के बोल के सुना या उसको बोल के ही आगे बढ़ाया जाता था स्टोरी को कोई भी स्टोरी को
तो यहाँ पे कुछ लोकल जो राजा होते थे वो कुछ लोगों को हायर करते थे जो कि स्टोरी टेलर होते थे उस टाइम पे, जैसे चित्रकथीस जो कि महाराष्ट्र से बिलोंग करते थे, जो कवध जो पथ बचनास जो राजस्थान से बिलोंग करते थे, इनका इनका ये स्टोरी टेलर होते थे। ये कहते गाने के थ्रू म्यूजिक के थ्रू अपने कहानियों को लोगों तक पहुंचाते थे, गांव गांव में पहुंचाते थे। तो वो क्या करते थे अपने कहानियों को और इम्पैक्टफुल बनाने के लिए वो एक पेंटिंग का स्क्रोल यूज करते थे। उस पेंटिंग्स मतलब हो सकता है कि वो वैष्णविज्म फैला रहे हैं, या कोई मैथोलॉजिकल स्टोरीज को वो इंटरप्रेट कर रहे, सुना रहे, गा रहे, या कोई लोकल स्टोरीज को वो लोगों तक पहुंचा रहे, किसी लोकल हीरो के बारे में, कोई लोकल किसी ने अच्छा कोई नोबल काम किया उसके बारे में। तो ये लोगों तक पहुंचाने के लिए ये पेंटिंग को भी दिखाते थे, साथ गा के भी सुनाते थे। सेम यही हम मॉडर्न टाइम में देखोगे देखेंगे आप कि कैसे यही इलस्ट्रेशन हमारे बुक का एक पार्ट, इंपॉर्टेंट पार्ट है, कॉमिक बुक का पार्ट है, जैसे बच्चे बहुत रुचि के साथ पढ़ते हैं कॉमिक बुक एंड इलस्ट्रेशन। इलस्ट्रेशन जैसे ये कोई बता पाएगा ये इलस्ट्रेशन किसका है, सेकंड इलस्ट्रेशन वह फेमस इलस्ट्रेशन इलस्ट्रेटर का है? सुधीर तेलंग, नहीं, लक्ष्मण, लक्ष्मण, एग्जैक्टली मैम, वेरी गुड। आरके सो कॉमन मैन दिख रहा है, आइडेंटिकल सो कॉमन मैन लक्ष्मण, विजिबल है, यस मैम। तो इट इज कॉमन मैन, आरके लक्ष्मण इज कॉमन आर के लक्ष्मण, एग्जैक्टली मैम, आर के लक्ष्मण कॉमन मैन। तो मैम तो आर के लक्ष्मण को दिखाया गया यहाँ पे मैम, स्टोरी सार्कास्टिक। अब इलस्ट्रेशन सिर्फ ऐसा ही नहीं कि बुक तक ही सिर्फ है, आप इलस्ट्रेशन आप न्यूज़पेपर में देख सकते हो, आप सार्कास्टिकल होता है, पॉलिटिकल इलस्ट्रेशन होता है, स्पोर्ट्स इलस्ट्रेशन होता है, इवन अभी जो पार्लियामेंट अटैक होता है उसको भी इलस्ट्रेट किया गया है, उसको भी इलस्ट्रेशन में दिखाया जाता है, या बॉम्बे अटैक 26/11 को भी इलस्ट्रेशन में दिखाया जाता है फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, कैसे टेररिस्ट आए अटैक किया, फिर हमारे जो एनएसजी कमांडो ने कैसे उसको रिस्क्यू किया, पूरे को इलस्ट्रेशन में दिखाया जाता है ताकि जो रीडर है जो व्यूअर है उसको और अच्छी तरह से समझ अडेप्ट कर पाए, समझ पाए। ठीक है, नेक्स्ट है स्ट्रैटेजी मेकिंग। स्ट्रैटेजी मेकिंग कैन बी इंटीग्रेटेड विद सब्जेक्ट लाइक इकोनॉमिक्स एंड बिजनेस स्टडी। जैसे हम फर्स्ट पिक्चर में देख पाएंगे, अगेन आई लाइक टू रिक्वेस्ट एनी वन ऑफ यू कैन इंटरप्रेट दिस फर्स्ट पेंटिंग, वेरी इजी। कम्युनिटी हंटिंग, यस, कम्युनिटी हंटिंग, वेरी गुड, यस। एनीवन एल्स मोर, एनीवन एल्स, हंटिंग, केव मैन, यस मैम, व्हाट एल्स, टुगेदर दे आर हंटिंग एन टुगेदर दे आर एलिफेंट. हंटिंग। आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक विशालकाय हाथी को दिखाया गया है। एक हाथी का शिकार करने के लिए एक बहुत ज्यादा प्लानिंग चाहिए होगा, क्योंकि आपको हाथी को शिकार करने के लिए आप अकेले एक एक इंसान को मार नहीं पाएगा। तो यहाँ पे पूरे प्लानिंग के साथ कैसे कौन किसका क्या रोल है, किसका क्या साइन है किया गया, कैसे हाथी को कैप्चर किया जाए, कैप्टिवेट किया जाएगा, या कैसे घेरा जाएगा, उसको पूरे सिनेरियो को इसको प्लानिंग के साथ प्लान किया गया। ठीक है, नेक्स्ट अगर देखेंगे इसी ट्रेडिशन को या प्लानिंग की ट्रेडिशन को आगे फॉरवर्ड होते हैं, अगर जब राजा रजवाड़े में लड़ाई होती है तो वो क्या करते हैं कि प्रॉपर प्लानिंग करते हैं कि कौन से टुकड़ी को कहाँ से भेजेंगे, कहाँ से अटैक करेंगे, कहाँ से डिस्ट्रैक्शन करेंगे, पूरा चीज ड्राइंग की तो समझाया जाता है सोल्जर्स को या जो उनके सेनापतियों को, ताकि उस एग्जीक्यूशन में और परफेक्टनेस आए। ठीक है, नेक्स्ट हम देखेंगे यही अगर स्ट्रेटेजी मेकिंग अभी मॉडर्न टाइम में बिजनेस मॉडल में आ गया है, जो लोगों को डायग्राम के थ्रू समझाते हैं, या इससे क्या होता है कि वो बेटर समझ पाते हैं, जो ऑडियंस है जो जो उसे जुड़े हुए हैं बेटर वे में समझ पाते हैं। नेक्स्ट है मटेरियल यूज्ड, दिस कैन बी इंटीग्रेटेड विद द साइंस। कैसे मैं बताता हूं, जैसे आप देख सकते हैं कि
वो लोग जो पिगमेंट वो लोग एक्सट्रैक्ट करते थे नेचुरल रिसोर्सेज से लेते थे, वेजिटेशन से लेते थे, एंड जैसे वो रेड लेते थे रेड ऑक्साइड से, येलो लेते थे येलो ऑक्साइड से, एंड कैल्शियम लेते थे मतलब व्हाइट लेते थे कैल्शियम ऑक्साइड से. ठीक है, कैन एनीवन फ्रॉम साइंस डिपार्टमेंट कैन एक्सप्लेन कि इसमें साइंस का इन्वॉल्व हो रहा है? Niladri, maybe these chemicals which are colored, they are using, they have used in painting in place of different colors. Chemicals are there. Yes, ma'am. We can relate in that way. Yes, ma'am. These call the color they use are metal oxide, which are basic in nature, and they have a capacity to kill bacteria. जो भी इंसेक्ट वगैरह होते थे उसे दूर रखते थे. प्लस वो जिस तरह से वो यूज करते थे अभी भी फॉर द पर्पस ऑफ क्लीनिंग आल्सो. क्लीनिंग एग्जैक्टली मैम, क्लीनिंग भी. एंड अगर आप देखोगे कि कितने सालों के बाद भी वो उसके एग्जिस्टेंस अभी भी बरकरार है. कैसे? क्योंकि उन्होंने इस पूरे प्रोसेस में अपने पिगमेंट के साथ मिनरल्स के साथ बाइंडिंग एजेंट यूज किया था जो कि एनिमल फैट था. एनिमल फैट को मिस किया है एंड गम को, ट्री गम को यूज किया है, बोन मैरो को यूज किया है. इससे क्या हुआ कि वो जो कलर है वो लॉन्ग लास्टिंग हो गया है. ठीक है, नेक्स्ट सेरेमोनियल. इवन दिस कैन बी इवन अ पार्ट ऑफ साइंस. जस्ट नाउ आई मेंशन कि जैसे हम जो प्रैक्टिस करते थे केव्स में वो सेम चीज कैरेट फॉरवर्ड होता है हमारे फोक में भी. जैसे मधुबनी भी वहीं से इवॉल्व हुआ है. दे हैव सम रिचुअल बिलीफ कि किस लिए बना रहे हैं, क्यों बना रहे हैं. हो सकता है अब जो उस गॉड को वो मानते हैं उस गॉड को खुश करने के लिए कि बना रहे हैं, या वो चाहते हैं कि घर पॉजिटिविटी आए तो अपने घर को पूरा पेंट करते थे, लेपते थे पेंट. ये सब प्रैक्टिस सिर्फ वहीं से आया आपका केव पेंटिंग से. जैसे आप देख सकते हैं ये मधुबनी पेंटिंग है. जैसे आजकल मॉडर्न टाइम में रंगोली, पर रंगोली आप देखोगे कि स्टार्टिंग अगर होगी तो रंगोली भूमि पे की जाती है. भूमि चित्र, भित्ति चित्र, भित्ति जो दीवार पे, भूमि जो जमीन पे. ठीक है, आपके चित्र तीन तरह के होते हैं, भूमि चित्र, भित्ति चित्र और पत्र चित्र. ठीक है, जो कि पेपर या कपड़े या लीफ पे किया जाता है. तो यहाँ देखेंगे कि रंगोली हर कोई फैमिलियर रंगोली के साथ. रंगोली जैसे घर की चारों तरफ करते हैं ताकि बेसिकली हम जो बोलते हैं रिचुअल बिलीव होता है, रिलीजियस बिलीव होता है कि भगवान घर पे आए, भगवान या अपने घर को एस्थेटिकली अपलिफ्ट करने के लिए करते थे. पर अगर साइंटिफिक देखा जाए तो वो जो चीजें यूज करते थे लाइक टर्मरिक यूज करते थे या लाइम पाउडर यूज करते थे, ये डिसइंफेक्टेंट होते थे जो कि जर्म्स फ्री करते थे. नेक्स्ट देखेंगे हम कुछ एक्टिविटीज जो कि आर्ट इंडिकेटेड एक्टिविटी जो कि क्लासरूम में करवाई गई है. जैसे एरिया पैरामीटर एंड शेप. कैन द इंग्लिश डिपार्टमेंट कैन एक्सप्लेन दिस? मैथ डिपार्टमेंट ने एक्सप्लेन दिस? कैन एनीवन फ्रॉम? सर यस यस. इन ऑल दिस फिगर्स सर वी कैन फाइंड आउट द पैरामीटर एंड एरिया. एंड लाइक आई कैन सी द सेकंड पिक्चर, आई कैन सी वेरियस कोन्स ओवर देयर. सो वी कैन एक्चुअली means relate this concept with the surface area of cones. And in any painting there is a lot of comparison and measurement is involved. Always some kind of comparison and measurement is going on in our mind, like we have to draw this shape of this much size, the perimeter has to be this much and the surface area has to be this much. So here very well related it with the area, perimeter, and or I can say surface area and volumes as well in case of 3D shapes. Thank you sir, very very well said sir. Next, again, this thing can be related, integrated with subject like science. यहाँ पे कैसे plaster of Paris को gypsum या gypsum कैसे convert किया जा रहा है, plaster of Paris को दिखाया गया and कैसे उसको relief बनाया गया, carving की गई है वो दिखाया गया. Next, visual art integrated with social science. Can anyone from social science department can elaborate this?
Definitely, Niladri sir. Good evening, everybody. This is Smriti. And art has a very important role to play when it comes to social studies, I guess. Because social studies, when depicted in form of art, gives another platform for children to think. And when we talk about being Indian, nationality, religion, the best way to come out with our feelings is art. And I've always loved when, you know, Niladri sir, you taught our children, and Pranjali ma'am, you are really helping our children to be very, very creative. And creativity is the need of the art. So thank you so much. Thank you, ma'am. Next. Thank you, well said, ma'am. Here's some activity in which we try to incorporate the idea of reduce, reuse, and recycle among students. Again, try to relate with subject social science. Visual art integrated with the social science, the visual narrative folk art of different state, like Madhubani is from Bihar, Bhil, from Chhattisgarh, Gone from Madhya Pradesh. विजुअल आर्ट इंटीग्रेटेड विद सोशल साइंस, जिसमें हमने गांधी और उसकी वैल्यूज के ऊपर बात किया. यहाँ पे एक डांडी मार्च जो बहुत पॉपुलर पिक्टोरियल डिपिक्शन है उसको दिखाया गया सिलुएट में. जैसे मैंने बताया कि इलस्ट्रेशन एक इम्पोर्टेंट पार्ट है कोई भी लैंग्वेज का जहाँ पे स्टोरी बिलोंग करती है. तो बेटर अंडरस्टैंडिंग तो बेटर एक्सप्लेनेशन हमें विजुअल उसका विजुअल विजुअली एक्सप्लेन किया हुआ है इसको सिखाया गया क्लास में. आई बिलीव आर्ट शुड बी इंटीग्रेटेड विद ऑल द सब्जेक्ट एंड यूज एज एन अप्रोच फॉर टीचिंग एंड लर्निंग ऑफ डिफरेंट कॉन्सेप्ट. दिस विल हेल्प चिल्ड्रन टू फ्रीली एक्सप्रेस देयर आइडियाज एंड इमोशन. दे विल ऑल्सो डेवलप ऑल द सेंसेस थ्रू कीन ऑब्जर्वेशन, curious exploration and spontaneous expression. Thank you all. Now over to Yuvraj sir. Thank you sir. Meenakshi ma'am, PPT please. Thank you sir. अभी हम सब ने नीलाद्री सर और प्रांजलि मैम से ट्रेडिशनल और प्री हिस्टोरिक आर्ट के बारे में बहुत सारी जानकारी ली. लेकिन हम ट्रेडिशनल और प्री हिस्टोरिक आर्ट के साथ साथ हमें हम आज के समाज में 21st सेंचुरी में रह रहे हैं, तो हमें आज के समाज में जो आर्ट का प्रचलन है उसके बारे में भी थोड़ा नॉलेज होनी चाहिए. मैं कोशिश करूंगा मॉडर्न एंड कंटेम्प्रेरी आर्ट को अपने शब्दों में समझाने की. मॉडर्न आर्ट भारतीय चित्रकला में आधुनिक भारतीय कला आंदोलन की शुरुआत 19th सेंचुरी के एंड में कलकत्ता से स्टार्ट हुई थी. पेंटिंग की पुरानी परंपराओं की कमावेश बंगाल में एंड हो गया था और कला के नए स्कूल अंग्रेजों द्वारा इंडिया में एस्टेब्लिश किए गए थे. प्रारंभ में राजा रवि वर्मा जैसे इंडियन आर्टिस्ट ने वेस्टर्न स्टाइल और टेक्निक में ऑयल पेंटिंग स्टार्ट किया. नेक्स्ट स्लाइड मैम प्लीज. मूवमेंट्स आर्टिस्ट एंड आर्ट स्कूल्स दैट इंट्रोड्यूस मॉडर्न आर्ट इन इंडिया. इसके अंतर्गत सबसे पहले आर्टिस्ट आए राजा रवि वर्मा. नेक्स्ट स्लाइड मैम. राजा रवि वर्मा एक प्रसिद्ध भारतीय चित्रकार थे. उन्हें भारतीय कला के इतिहास में सबसे महान चित्रकारों में माना जाता है. इनकी पेंटिंग विशुद्ध रूप से भारतीय संवेदनशीलता और आइकोनोग्राफी के साथ यूरोपियन अकादमी कला के मिक्सचर का सबसे अच्छा उदाहरण है. इनके अतिरिक्त वह जनता के लिए अपने चित्रों की सस्ती लिथोग्राफी के लिए भी जाने जाते हैं. नेक्स्ट स्लाइड में प्लीज. राजा रवि वर्मा जो आज हम रिचुअली हिंदू देवी देवताओं को आज हम पहचानते हैं जैसे हनुमान जी,
भगवान राम, लक्ष्मी, इन सबको दुनिया को सबसे पहले इंट्रोड्यूस दिखाने के लिए भी राजा रवि वर्मा ने काम किया। राजा रवि वर्मा जी ने इमेजिन किया, उसको ड्रॉ किया, पेंट किया, जिसको आज तक हम फॉलो करते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में प्लीज। अवनींद्रनाथ टैगोर लोकप्रिय भारतीय चित्रकारों में से एक थे। ये प्रसिद्ध कवि रविंद्रनाथ टैगोर के भांजे थे और इंडियन सोसाइटी ऑफ ओरिएंटल आर्ट के आविष्कारकों में से एक थे। यह भारतीय कला में शामिल किए जाने वाले स्वदेशी आंदोलन और मूल्यों के प्रमुख प्रभावकर्ता थे। इनकी रचनाएं प्रभावशाली और हमारे देश की महान संपत्तियों में से एक है। ये आधुनिक भारतीय चित्रकारों का अभिन्न अंग रहा है। पेंटिंग के अलावा अवनींद्रनाथ टैगोर लोकप्रिय बाल चित्रकारों के लिए भी जाने जाते हैं। नेक्स्ट स्लाइड मैम प्लीज। सर, ये फर्स्ट थे जिन्होंने भारत माता की इमेज बनाई थी, आई थिंक। यस मैम, यस मैम। इनके बाद अमृता शेरगिल ने भी बनाई थी मैम। यस मैम, यस, राइट, यस मैम। नंदलाल बोस, 1947 में भारत को स्वतंत्रता मिलने के बाद भारत की नई सरकार के कामकाज का मार्गदर्शन करने के लिए भारत के संविधान का मसौदा तैयार किया गया था। क्या आप जानते हैं कि भारत के मूल संविधान में कलाकार नंदलाल बोस और उनके छात्रों द्वारा प्रत्येक पृष्ठ को खूबसूरती के साथ सजाया गया। नंदलाल बोस ने भारत सरकार के लिए दिए जाने वाले सर्वोच्च सम्मान जैसे भारत रत्न, पद्म विभूषण जैसे इनको डिजाइन भी नंदलाल बोस जी ने किया था। 1954 में आधुनिक भारतीय कला में उनके उद्देश्य अद्भुत योगदान के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उन्हें पद्म विभूषण सम्मान से सम्मानित किया था। नेक्स्ट स्लाइड में प्लीज। अब जो हमने यहां तक देखा, जो नंदलाल बोस जी और अवनींद्रनाथ टैगोर, राजा रवि वर्मा थे, ये बंगाल स्कूल के थे। इसके बाद हम 21st सेंचुरी में कंटेम्प्रेरी इंडियन आर्ट इंट्रोड्यूस हुआ, तो बॉम्बे में एक आर्टिस्ट ग्रुप बना जिसका नाम था पैग, पीएजी, प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप। इनका जो मानना था, इनका मानना था कि जो हमारा ट्रेडिशनल आर्ट है, जो बंगाल स्कूल था, वो ट्रेडिशनल आर्ट से इन्फ्लुएंस था और वेस्टर्न यूरोपियन कल्चर टेक्निक से इन्फ्लुएंस था। तो इनका मानना था, जो प्रोग्रेसिव आर्ट ग्रुप बना है, कि हमारा जो इंडियन कल्चर है वो बहुत वास्ट है, इसमें बहुत कुछ है, तो हमें अपने अपने उससे करना चाहिए, और जो हम मॉडर्न आर्ट करते हैं इसका भी एक अपना महत्व है। तो इसके लिए बॉम्बे में इसके फाउंडर मेंबर में से एक थे एफ एन सूजा। ये गोवा से बिलोंग करते थे और बॉम्बे के प्रगतिशील कलाकार समूह के सदस्य थे, और वो यूरोप में प्रसिद्धि पाने वाले पहले इंडियन आर्टिस्ट थे। इनकी पेंटिंग बर्थ को 29 करोड़ और मैन एंड वुमेन को 17 करोड़ में क्रिस्टीज द्वारा ऑक्शन किया गया था। ये इंडिया के पहले एकमात्र आर्टिस्ट हैं जो यूरोप में जाकर जिन्होंने अपने स्टूडियो, आर्ट स्टूडियो बनाया था। इसी क्रम में दूसरे आर्टिस्ट हैं तैयब मेहता। एक भारतीय चित्रकार, मूर्तिकार और फिल्म निर्माता थे। वह बॉम्बे प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट सोसाइटी के हिस्सा थे। इनकी पेंटिंग ट्रैप्टी सेलिब्रिटी को 2002 में क्रिस्टीज की नीलामी में 15 करोड़ में सेल किया गया था, जो उस वक्त तक की सबसे, 2002 से पहले कोई इंडियन पेंटिंग इतने महंगी सेल नहीं हुई थी। पहली इंडियन पेंटिंग थी जो इतनी महंगी सेल हुई थी। उसके बाद इनकी काली 26.4 करोड़, महिषासुर 20.49 करोड़, अनटाइटल 17.37 करोड़ में ऑक्शन की गई थी। ये लंदन, न्यूयॉर्क और शांति निकेतन में इनके अपना स्टूडियो था, लेकिन इन्होंने अपना लास्ट का समय बॉम्बे में बिताया और वहीं पे अपना आर्ट किया। 1988 में एमपी गवर्नमेंट ने इन्हें कालिदास सम्मान से सम्मानित किया और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 2007 में इन्हें पद्म विभूषण देके सम्मानित किया। नेक्स्ट आर्टिस्ट, नेक्स्ट स्लाइड मैम प्लीज।
एमएफ हुसैन एक भारतीय कलाकार थे, प्रसिद्ध कलाकार थे, जिनको उनकी बोल्ड पेंटिंग के लिए जाना जाता है। वह 20वीं सदी के सबसे प्रसिद्ध और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त भारतीय कलाकारों में से एक थे। वो बॉम्बे प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप के फाउंडर मेंबर में से एक थे। 1966 में एमएफ हुसैन को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पद्मश्री, 1973 में पद्म विभूषण और 1971 में पद्म भूषण प्राइज सम्मान दिया था। एमएफ हुसैन जी ने अपनी कला पेंटिंग के अलावा बॉलीवुड में बहुत सारी फिल्मों का भी निर्माण किया है, जिनमें से प्रसिद्ध कोई मुझे बता सकता है कौन कौन सी मूवी बनाई थी उन्होंने? गजगामिनी। गजगामिनी, गजगामिनी में हीरोइन कौन थी? माधुरी दीक्षित। माधुरी दीक्षित, राइट। तो उन्होंने गजगामिनी, मीनाक्षी और थ्रू द आई ऑफ ए पेंटर मूवी बनाई थी। 1968 में थ्रू द आई ऑफ ए पेंटर के लिए उन्हें नेशनल फिल्म अवार्ड फॉर बेस्ट एक्सपेरिमेंटल मूवी का प्राइज मिला था। नेक्स्ट स्लाइड में प्लीज। कंटेम्प्रेरी मॉडर्न आर्ट, अभी तक हम एम एफ हुसैन, तैया मेहता, सुजा, अवनींद्रनाथ टैगोर, नंदलाल बोस, ये अब इस दुनिया में नहीं है। ये जो इन्होंने आर्ट की वो इनके साथ थी, लेकिन आज हम जो हमारे सराउंडिंग में जो आर्ट हो रही है, जब आज युवराज मैं काम कर रहा हूँ, मेरे स्टूडेंट काम कर रहे, तो जो मेरे कंटेम्प्रेरी जो अभी आर्ट हो रहा है, अब मैं उसके बारे में आपका थोड़ा ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ। नेक्स्ट स्लाइड में अनीश कपूर, एक ब्रिटिश भारतीय मूर्तिकार हैं जो आर्किटेक्चर और कंसेप्चुअल आर्ट के लिए दुनिया में जाने जाते हैं। इनका जन्म मुंबई में हुआ था। अनीश कपूर को विजुअल आर्ट की सेवाओं के लिए 2014 में ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय से डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया गया और उन्हें भारत सरकार द्वारा पद्म विभूषण सम्मान भी मिला, जो भारत का तीसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। 1991 में इनको टर्नर प्राइज मिला, जो दुनिया में आर्ट के फील्ड में दिया जाने वाला सबसे बड़ा सम्मान है। 2017 में इजराइल गवर्नमेंट ने इनको प्रीमियम इंपीरियल प्राइज से सम्मानित किया, जिसका अमाउंट इंडियन करेंसी के अकॉर्डिंग 1 अरब रुपए के बराबर है। शिकागो में आपने हॉलीवुड की मूवीज में देखा होगा, आप स्लाइड में देख सकते हैं, इनका क्लाउड गेट नाम से ये एक स्कल्पचर है। ये स्कल्पचर इनका शिकागो में लगा है। ये स्कल्पचर इनका 11.5 US डॉलर में बिका था। अब अनीश कपूर इतना पॉपुलर हुए और अनीश कपूर का ये स्कल्पचर हम अभी क्यों पढ़ रहे हैं, इसका एक रीजन है। इसका रीजन ये है कि हमने, सर ने हमें प्री हिस्टोरिक बताया, अजंता एलोरा बताया, जो डांसिंग गर्ल थी से, और स्टैचू ऑफ यूनिटी जो 1-2 साल पहले गुजरात में बना, वो वहां तक ये सारे ब्रॉन्ज के स्टैचू बनते, मेटल के स्टैचू बनते। मेटल के स्टैचू क्यों बनते हैं? क्यों मेटल मेल्ट हो सकता है, मेटल को हम कास्ट कर सकते हैं, मेटल को हम वेल्ड कर सकते हैं, लेकिन स्टील में कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी कि जो उसे वेल्ड कर सके, मेल्ट कर सके। तो अनीश कपूर ने उस चीज को इन्वेंट किया, उन्होंने ढूंढा और उन्होंने स्टील को कास्ट किया, जो इससे पहले कभी नहीं होता था। और इनके आर्ट का जो मेन कॉन्सेप्ट था वो स्टील की साइनिंग थी। स्टील की साइनिंग उसका नेचर है, स्टील का नेचर है चमकना, साइनिंग। तो वो साइनिंग ही उनके आर्ट का कॉन्सेप्ट था। नेक्स्ट आर्टिस्ट मैम प्लीज। नेक्स्ट स्लाइड। सुबोध गुप्ता। सुबोध गुप्ता एक समकालीन भारतीय कलाकार हैं, विभिन्न प्रकार के मीडियमों में काम करते हैं। वो अपने सामाजिक मूर्तिकला कार्यों के लिए जाने जाते हैं। ये हमारे डेली घरों में जो यूटेंसिल हम यूज करते हैं किचन में, उनसे अपनी कलाकृतियां बनाते हैं। ये यूटेंसिल उनको हमारे देश के मशहूर उद्योगपति जिंदल स्टील उन्हें स्पॉन्सर करता है। सुबोध गुप्ता जी का वर्क हंगरी गॉड 2006 क्रिस्टीज के ऑक्शन में 1.4 मिलियन में ऑक्शन हुआ था,
सुबोध गुप्ता जी, अब मैं ये जो अमाउंट आपको बता रहा हूँ, इसका अमाउंट बताने का मेरा मेन कॉन्सेप्ट यह है कि आर्ट में भी हम अपना फ्यूचर देख सकते हैं, आर्ट में भी पैसा है, आर्ट में भी हम अपना कैरियर बना सकते हैं, हम बच्चों को मोटिवेट कर सकते हैं। 2006 में आप गूगल सर्च कर सकते हैं, आप न्यूज़पेपर में एक न्यूज आई थी कि इंडियन पेंटर ये सुबोध गुप्ता जी, इन्होंने 2006 में दिल्ली में एक फ्लैट लिया था 100 करोड़ का, ईश्वर नगर में। तो वो एक न्यूज हेडिंग बनी थी न्यूज़पेपर की। रीजन बिहाइंड, उससे पहले आर्टिस्ट को एकदम कुर्ता और वैसे गरीब समझा जाता था, लेकिन ये लोग हुसैन सूजा तैया मेहता, इन्होंने आर्ट में पैसा को इंट्रोड्यूस किया, आर्ट इंडियन आर्ट को ग्लोबलाइज किया। और फर्स्ट इंडियन आर्टिस्ट हैं सुबोध गुप्ता, जो हुसैन तैया मेहता इन्होंने जो प्लेटफॉर्म बनाया था, तो उस प्लेटफॉर्म में फर्स्ट इंडियन आर्टिस्ट है सुबोध गुप्ता, जिनको टर्नर प्राइज, जो मैंने आपको बताया कि अनीस कपूर ने टर्नर प्राइज मिला था उनको, दुनिया का सबसे बड़ा प्राइज था, उस प्राइज के लिए सुबोध गुप्ता फर्स्ट इंडियन आर्टिस्ट हैं जो नॉमिनेट हुए थे। नेक्स्ट स्लाइड मैम प्लीज। कृष्णा रेड्डी साउथ से बिलोंग करते हैं, इन्होंने अपने लाइफ का मैक्सिमम टाइम न्यूयॉर्क आर्ट कॉलेज में एज अ प्रोफेसर गुजारा है, ये वहां पे आर्ट के प्रोफेसर थे। दुनिया में कृष्णा रेड्डी को विस्कोसिटी के लिए जाना जाता है, विस्कोसिटी आर्ट में, आर्ट का एक प्रकार होता है, उसका नाम है ग्राफिक। ग्राफिक में विस्कोसिटी एक टेक्निक होती है। दुनिया को विस्कोसिटी देने वाला कृष्णा रेड्डी जी थे। कृष्णा रेड्डी जी को इसके लिए फादर ऑफ विस्कोसिटी भी कहा जाता है। इनके इस उत्कृष्ट प्रयासों और कलाकृति के लिए इनको 2005 में सोसाइटी ऑफ अमेरिकन ग्राफिक आर्टिस्ट ने लाइफ टाइम अचीवमेंट दिया था। 1972 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इनको पद्म श्री अवार्ड से सम्मानित किया था। कृष्णा रेड्डी जी ने अपने लाइफ में साउथ में कुछ मूवियां बनाई, जैसे हुसैन साहब ने बॉलीवुड में बनाए थे, तो इन्होंने साउथ में बहुत सारी मूवियां बनाई, जिनमें से पॉपुलर मूवियां ऑटोग्राफ प्लीज, श्री ओंकारा नाम की बहुत सारी मूवियों को इन्होंने बनाया। नेक्स्ट स्लाइड में प्लीज। अतुल धोडिया समकालीन कलाकार है, ये आज के टाइम में बेस्ट एक्सपेरिमेंटल आर्टिस्टों में इनकी तुलना होती है। आप जो ये स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये जो इनकी पेंटिंग्स हैं, इससे पहले जो सर ने बताया, मैम ने बताया, वो पाम लीप पे हो रहा था, कपड़े पे पेंटिंग हो रही थी, उसके बाद बंगाल स्कूल में कैनवास पे पेंटिंग होने लगे। लेकिन आज के टाइम में 2020 में अतुल धोडिया क्या करते हैं, अतुल धोडिया ने इनको इनके एक्सपेरिमेंट के लिए जाना जाता है। इन्होंने जो हमारे शॉप्स होती है उनमें जो शटर यूज होता है, उस शटर को एज ए सरफेस यूज किया है, जैसे हम पेपर या कैनवस करते हैं। इन्होंने अपने आर्ट के लिए दुनिया में बहुत बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन के साथ इन्होंने काम किया है। इनके काम के लिए 2008 में इन्हें रजा फाउंडेशन अवार्ड मिला था। 1999 में इनको इटालियन फेलोशिप मिली। 1999 में ही इनको सॉथवे का प्राइज मिला और महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने इनको 1995 में संस्कृति अवार्ड से सम्मानित किया था। नेक्स्ट स्लाइड में प्लीज। अब मैंने आपको बताया कंटेम्प्रेरी आर्ट, अब वो कंटेम्प्रेरी आर्ट आर्टिस्ट करते हैं, जो लोग फील्ड में है वो लोग करते हैं, लेकिन उस कंटेम्प्रेरी आर्ट को मैं अपने बच्चों के साथ, जिनको मैं पढ़ाता हूँ, अपनी आर्ट क्लास में कैसे इंट्रोड्यूस करता हूँ, मैं वो आपको थोड़ा दिखाना चाहता हूँ। आर्ट, ये जो आप पहली स्क्रीन में फर्स्ट फोटोग्राफ देख सकते हैं, ये एमडीएफ बोर्ड पे बच्चों ने डायरेक्ट वुड प्रिंट किया है, वुड कार्व किया है। ये वुड कार्व, जब मैं आर्ट की खुद, मैं एज ए आर्ट टीचर, मैं खुद आर्ट की एजुकेशन ले रहा था, तो हमें ये बीएफए थर्ड ईयर या फोर्थ ईयर, बैचलर की फोर्थ ईयर या थर्ड ईयर में सिखाया जाता था, लेकिन ये एक्टिविटी हमने स्कूल में 8th क्लास के बच्चों के साथ कराई और उन्होंने बड़ी कुशलता से ये पूर्ण की।
दूसरे पिक्चर में आप देख सकते हैं मोजेक, बच्चे मोजेक कर रहे हैं, टाइल्स टाइल्स को उन्होंने खुद खुद तोड़ा है, खुद से पेस्ट किया और खुद बनाया। इसको मैं एक्सप्लेन करने के लिए नेक्स्ट स्लाइड में आपको एक वीडियो दिखाना चाहता हूँ। नेक्स्ट स्लाइड ये हम क्लास में डेमो दे रहे हैं कि बच्चों को जो 21st कैसे यूज करते हैं क्लास में। इस चीज को करने के लिए बच्चे बड़े उत्साहित होते हैं। ये बच्चा कुश मोंगिया बच्चा क्लास 8th के हैं। अब इनके हाथ में पेपर कटर है, 8th क्लास के बच्चा डायरेक्ट एमडीएफ बोर्ड को कार्व कर रहे हैं। तो ये स्किल जो 21st सेंचुरी की ये स्किल है, ये स्किल हम इस बच्चे को दे रहे हैं। ये मनीष बच्चा है, ये मनीष डायरेक्ट पीओपी से स्कल्पचर बना रहा है। अब मेरा ये आपको दिखाने का ये क्या मोटो है, आज हम इस पैंडेमिक टाइम में हमारे सराउंडिंग में बहुत लोगों के साथ जॉब चली गई, बहुत ऐसा कुछ हो गया। इस टाइम में ये जो स्किल, ये जो बच्चे, ऐसा ना हो कि कभी इनके उसमें ना आए, भगवान ना करे ऐसा, लेकिन कभी भी अगर किसी के लाइफ में कोई इमरजेंसी आ गई ऐसी, तो उसके पास क्या इमरजेंसी स्किल है। मैं अपने आर्ट से उस बच्चे को एक ऐसा स्किल दे रहा हूं कि जो वो साइंटिस्ट बने, डॉक्टर बने, गिटारिस्ट बने, जो मर्जी जो उनको करना है वो करें, लेकिन मैं उनको एक ऐसा सपोर्टिंग स्किल दे रहा हूं कि जो लाइफ में कभी भी उसका उनको अगर जरूरत पड़े तो वो उससे अपनी दिनचर्या भी चला सके। नेक्स्ट स्लाइड में प्लीज। अब आर्ट इंटीग्रेशन, आर्ट हर जगह है, कोई दुनिया में ऐसा एलिमेंट, कोई ऐसा सब्जेक्ट, कोई ऐसा चीज नहीं है जिसमें आर्ट इन्वॉल्व नहीं है। आर्ट सर्वव्यापी सर्वसर्वा है। आर्ट इंटीग्रेशन मैंने यहां पे बायो के साथ किया है। क्लास 9th में एक चैप्टर है टिश्यू, टिश्यू। अब टिश्यू का अपना एक शेप होता है, उस शेप को मैं आर्ट से कैसे दिखा सकता हूँ, कैसे इस एक्टिविटी को क्रिएट कर सकता हूँ, कैसे इंटीग्रेट कर सकता हूँ आर्ट के साथ, मैं ये थोड़ा आपको समझाना चाहता हूँ। आर्ट में एक फॉर्म होती है ग्राफिक, जो मैंने आपको समझाया था कृष्णा रेड्डी जी, विस्कोसिटी जो उन्होंने दी थी, उसी का जैसे विस्कोसिटी है, उसका एक पार्ट होता है छापा, प्रिंट, ठीक है। तो उसमें इंप्रेशन, प्रिंट छापा का मतलब इंप्रेशन, प्रिंट का मतलब इंप्रेशन, जो उसके ऊपर इंप्रेशन होता है। हमारे घरों में जो वेजिटेबल्स होती है, हमने क्लास में क्या कराया, वेजिटेबल्स ले गए बच्चों से, लेडी फिंगर को कट करवाया, कलर में डिप करवाया, पेपर पे प्रिंट करवाया, उससे एक शेप बन गई, वो शेप टिश्यू के जैसे दिखती है। बच्चे बड़े इंटरेस्ट के साथ करते हैं क्योंकि उसमें कलर इन्वॉल्व होता है, उसमें वो अपनी उस एक्टिविटी को थोड़ा फन की तरह भी वो कर सकते हैं, और उस एक्टिविटी से बच्चे जो हमारा वो चैप्टर है टिश्यू, ऑनियन को कट करके हमने प्रिंट करवाया, कलर में डिप करवा के ऑनियन को प्रिंट करवाया, तो वो एक टिश्यू के शेप का एक शेप मिल गई हमें। तो बच्चा इस ऐसे एक्टिविटी क्लास में अगर हमें टिश्यू पढ़ाना है, अगर हम ऐसे एक्टिविटी कराएं, तो बच्चा उस एक्टिविटी को लाइफ लॉन्ग याद रखेगा, कभी भूलेगा नहीं, और वो टिश्यू उसे लाइफ टाइम के लिए याद हो जाएगी, क्योंकि उसने वो अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग एक्टिविटी के साथ रिलेट करके किया। नेक्स्ट स्लाइड में ये टीचिंग द ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्म्स इंटीग्रेटेड विद जियोग्राफी, ये जो हमारी ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्म्स है इनको कंटेम्प्रेरी, अब मैंने मेरा जो टॉपिक है वेबिनार का वो कंटेम्प्रेरी मॉडर्न है, तो ये मॉडर्न जो मैंने आपको वुड कट और वो एमडीएफ बोर्ड पे वुड कट बताया था, वो यही जो हमारी ये ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्म है, ये कालीघाट पेंटिंग है बंगाल की, उसमें बच्चों ने ये बड़े 8th क्लास के बच्चों ने बड़ा पेशेंसली और बहुत कुशलता से ये कार्व करके दिखाया है। तो इसको हम जियोग्राफी के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं, बच्चों से ऐसी भी एक्टिविटी करवा सकते हैं। नेक्स्ट स्लाइड वन प्लीज। एक भारत श्रेष्ठ भारत, ये प्रधानमंत्री मोदी जी का सपना है एक भारत श्रेष्ठ भारत का, इसको सीबीएसई ने इनिशिएटिव लिया इसको लेके, और सीबीएसई ने इसका एक वो ऑब्जेक्टिव दिया है कि हम
हर स्टेट के साथ एक और स्टेट को पेयर किया गया है, जैसे यूपी के साथ अरुणाचल प्रदेश मेघालय पेयर किया गया है। तो यूपी का बच्चा अरुणाचल प्रदेश के कल्चर, वहाँ का ट्रेडिशन, वहाँ की जो भी कल्चर है उसके बारे में सीख सके, और अरुणाचल प्रदेश का बच्चा यूपी के बारे में समझ सके, उसके लिए उन्होंने ये कॉन्सेप्ट डेवलप किया है। सीबीएसई ने इसमें इनिशिएटिव लिया है और इसके इसमें मैंने कुछ काम किया, मैं वो आपको दिखाना चाहता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। प्लीज प्ले द वीडियो, लेट्स सी द वीडियो। Hello everyone. Today we will learn about the traditional tribal mask making of. Ma'am, video chali nahi ho puri. It's okay. अब ये वीडियो आप देख रहे हैं, ये मैं इसमें सिखा रहा हूँ कि अरुणाचल प्रदेश का ट्राइबल ट्रेडिशनल मास्क कैसे बनाते हैं, और ये मैं सिखा रहा हूँ बाल भारती नोएडा में, यूपी नोएडा में। तो अरुणाचल हमारे बच्चे, अरुणाचल का ये जो ट्राइबल फॉर्म है उसके बारे में मैं बताऊंगा, क्या वो फॉर्म होती है, क्यों होती है, किस लिए ये मास्क बनाया जाता है, कहाँ ये मास्क यूज होता है, ये मैंने इसमें सब चीज समझाया है, लेकिन आप एक दफे इसे देख लीजिए। Which is seen in art and craft produced by these tribes. The Monpa tribe makes masks of various style. Some of them look like real face, while other represents birds, animals, and apes with twisted mouth. The masks are carved out of a single block of wood that is hollowed from the inside. Holes are made for eyes and mouth, and then the masks are painted. Often, masks are worn by men and boys. Monpas perform many kind of ritual mask dance. The dancer put on masks and costumes to perform dance. The ritualistic dance depicts how the soul after death is received in the other world. During festival, many such kind of masked dances are performed which aim at driving away evil spirit and ensuring prosperity, good harvest and favorable weather throughout the year. Thank you.
Thank you. Next slide, ma'am, please. ये मैंने एक एक्टिविटी लिया सब्जेक्ट हिस्ट्री, ये क्लास 8th में एक चैप्टर है बुद्धा को लेके। अब अरुणाचल प्रदेश में बुद्धिज्म का थोड़ा पर वहां पे ज्यादा प्रचलन है, वहां का जो पैटर्न जो हम अब वहां के जो यूनिफॉर्म जो कपड़े हैं जो उनमें उनमें पैटर्न बहुत होता है, पैटर्न डिजाइनिंग वहां के टेक्सटाइल में पैटर्न्स बहुत होता है। तो मैं नोएडा में बच्चों को ये समझा सकता हूँ बुद्धा के बारे में, बुद्धिज्म क्या है, वो पैटर्न डिजाइनिंग क्यों हुआ, कहाँ से उसका ओरिजिन हुआ, और उसको उस कल्चर को हम नोएडा यूपी में सिखा सकते हैं, यूपी के कल्चर यहाँ की पॉटरी को हम वहां समझा सकते हैं, ये हम इंटीग्रेट कर सकते हैं एक दूसरे स्टेट के साथ। थैंक यू। Now, I take the opportunity to propose a vote of thanks on behalf of Art Department. Our heartfelt gratitude goes out to our principal ma'am, Mrs. Asha Prabhakar, whose vision and motivation keep up propelled to explore new opportunity and expand our horizon. Sincerely thank to her due to Vice Principal Ma'am and HMs for the constant guidance and supporting for leading us on the path of experimental learning and principles of our sister Bal Bharati schools. A big thank you to all of you, my dear colleagues from Noida and sister Bal Bharati unit for being such a wonderful audience and participating in the webinar. And last but not the least, our sincerely thanks to Mrs. Meenakshi Gulati ma'am and Mrs. Sita Sharma ma'am for leading the technical support for smooth conducting of the webinar. Thank you so much, ma'am. Thank you, Arts Department, for putting up a wonderful presentation. And I think art has no language, and it has no language barriers. The three teachers, be you speaking in English or Hindi, the message has been communicated, and the journey you took us through, you know, has it was very mesmerizing. And of course, you people have proved that utilizing the visual and performing arts in the teaching learning process not only is going to enhance the creativity of children, but definitely problem solving abilities, they are going to be improved. And of course, the mental imagery, you know, and understanding for using the spaces creatively in life, you know, that was all about it. And I'm sure in future we'll come across many more such wonderful sessions and wonderful information on the art forms, the medieval art, the contemporary art, and the future art. How is it going to be 10 years from now? What the artists are going to be? Is the technology going to overtake the art and the art forms? So we need to reflect here. And on this note, wishing you all a very happy weekend. And thank you. Pranjali, Niladri, and Yuvraj for a wonderful session. We definitely got certain very good insights. Thank you. Thank you. Thank you.